सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं सुरेश कुमार यूट्यूब चैनल। आज हम बताने वाले हैं आप यूट्यूब से कोई भी रिंगटोन कैसे लगाएं। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्ले स्टोर में जाने के बाद ये वीडियो टू ऑडियो सर्च करना है। मैंने वीडियो टू ऑडियो सर्च ऐसा कुछ ये होगा, आप देख सकते हैं। ऐसा कुछ रंग होगा, आप जाके इससे इंस्टॉलिंग कर ले। मेरा पहले से है। उसके लिए आपको वीमट चाहिए। वीमट तो प्ले स्टोर से होगा नहीं, इसलिए जेट ऐप से आपको प्ले स्टोर में जाना है। जेट ऐप्स को इंस्टॉलिंग कर लेना है, फिर आ जाएगा। उस पर क्लिक करने के बाद वीमट ऐप सर्च मारना होगा। सर्च मारने के बाद आ जाएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको यूट्यूब पे चले जाना है। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको कोई सा भी रिंगटोन चाहिए, रिंगटोन लगा सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग, कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। अब सिर्फ जो भी आप इंग्लिश रिंगटोन, हिंदी रिंगटोन लगाना चाहते हैं वो उसकी आगे रिंगटोन ज़रूर लिखें। चाहे कोई भी रिंगटोन है। शेयर पे क्लिक करना है। शेयर पे क्लिक करने के बाद आप सभी को आना है वीमट ऐप पे। वीमट ऐप पे क्लिक करना है। वीमट ऐप खुलने में थोड़ी देर लग जाता है, तब भी 2 मिनट में खुल जाएगा। कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। इंटरफेस आने के बाद इस डाउनलोडिंग पे क्लिक कर देना है। डाउनलोडिंग ये देखिए शो हो जाएगा, अपने आप पे हो जाएगा। फिर हर गो पे क्लिक कर देना है आप सभी को। ये हो गया मेरा डाउनलोड। फिर आप सभी को बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप सभी को वीडियो टू ऑडियो पे क्लिक करना है। वीडियो टू ऑडियो पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। वीडियो टू ऑडियो पे क्लिक करना है, इस लाल वाले पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा आएगा। आपको किस पे क्लिक करना है, आप सभी को वीडियो फाइल पे क्लिक कर देना है। वीडियो फाइल पे नहीं करना है क्लिक, हाँ वीडियो फाइल पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक कर सकते हैं। फिर ओके करना है। ओके करने के बाद ऐसा कुछ आएगा इंटरफेस। रुक जाइए। फिर ये देखिए इस वाले ऐप, इस पे क्लिक कर देना है। ये जो 4 दिख रहा है इसको आपको डिलीट करके 3 लिख देना है यहाँ पे। फिर आपको शेप पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा होगा। फिर आप सभी को बैक आ जाना है। बैक आने के बाद सेटिंग में जाना है। सेटिंग के जाने के बाद ये इस पे क्लिक करना है। फिर आप सभी को इस पे आ जाना है, ऊपर वाले में इस पे क्लिक करना है। आप पे इस पे जाने के बाद इस पर नहीं जाना है, इस पे चले जाना है आप सभी को। इस पर जाने के बाद म्यूजिक पे चले जाना है। म्यूजिक के बाद देखिए यही रिंगटोन है। ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका वीडियो लग चुका होगा, मतलब दूसरा रिंगटोन लग चुका होगा। आप देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल सब्सक्राइब कर दे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में गेम की वीडियो लेके। चलो तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद